दरवाज नहीं खोले, मैं अपने चानन नहीं डोले, कदम चलांदी पोले पोले, उम्र गुजर गई हौले हौले। सत श्री अकाल जी, पिंडा विचों पिंड विच मैं जस्सी तुहाडा सारिआं दा बहुत बहुत स्वागत करदी हाँ। अज असीं आए हाँ पिंड नूरपुर, जो कि जिला नवां शहर विच पैंदा है, ते अज असीं मिलांगे एक ऐसे गायक दे नाल जिन्हां नूं गायकी अपने विरसे ते विरासत विच मिली है। ते आओ फिर मिलदे हाँ बूटा मुहम्मद नूं। अज फिर मैं थोड़ा खास करके आ गया, फिर तुसी आना है तो मैं मेहमान नवाजी करनी है तो मैं पहले ही चले जावा। देखो जी, नूर का मतलब हुंदा नूर, मतलब जिवे इलाही नूर आ गया, नूर पुर लग गया, नूरपुर बन गया। सो मैं बड़ा खुशकिस्मत है, ਭਾਵੇਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਨਾਨਕਿਆਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਪਰ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਵੀ ਇੱਥੇ ਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜਨਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਪਾਲਣ ਪੋਸ਼ਣ ਵੀ ਇਸੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਘਰ 'ਚ ਹੋਇਆ? ਜੀ, ਇਸੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ। ਓਕੇ ਓਕੇ, ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਚਪਨ? ਮੇਰਾ ਬਚਪਨ ਜਿਵੇਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੱਖਰਾ ਸੀ? ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਣਾ ਨਾ, ਚਲੋ ਬੁਲਾ ਜਾ, ਮੇਰਾ ਉਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਚੁਲਬੁਲਾ ਸੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਿਆ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ, ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਬਚਪਨ 'ਚ? ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਐਂ ਨਾ ਕਹੀਓ ਮੇਰੇ ਵਰਗੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਕਰਦੇ। ਘਰੋਂ ਘਰਦਿਆਂ ਨੇ ਰੋਕ ਲੈਣਾ ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਐਵੇਂ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਰਾਲੀ ਪਈ ਹੋਣੀ, ਅਤੇ ਪਰਾਲੀ ਮਤਲਬ ਪਰਾਲੀ ਮੇਨ ਝੋਨੇ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਝੋਨਾ ਕੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਪਰਾਲੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਐਵੇਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਪਾਉਣੀਆਂ ਕਰ ਦੇਣੀਆਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੰਮ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਇੱਕ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਡਡੋਰੂ ਨਾ ਮੰਗਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਪਿਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਡੰਡੋਰੂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਵਜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵਜਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਗੁੱਗੇ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਗਾਉਂਦੇ ਆ। ਅੱਛਾ, ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਗਾ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਗਾ ਸਕਦੇ, ਮੈਂ ਸੋਚ ਗੁੱਗੇ ਵਾਲੇ ਹੀ ਗਾਉਂਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਸੋਚੀ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਵਾਂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਗਾ ਕੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੁਣਾ। ਮੈਂ ਜੋ ਮੈਂ ਗਾ ਸਕਦਾ ਉਹ ਗਾਵਾਂਗਾ, ਜ਼ਰੂਰ ਗਾਵਾਂਗਾ। ਜੋ ਮੈਂ ਗਾ ਸਕਦਾ ਉਹ ਗਾਵਾਂਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਮਾਲਕ ਨੇ ਹੁਨਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਰੂ ਕਰਾਂਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਇੱਕ ਕੌਲੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਬਾਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਕੌਲੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੌਲੀ, ਕੌਲੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੋਣਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਪਰ ਚੰਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਿੰਡ 'ਚ ਜਨਮ ਲੈ ਲੈਂਦੇ। ਉਹ ਕੌਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਉਹ ਮੋਮ ਜਾਮਾ ਜਿਹਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉੱਤੇ ਛੱਟੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਜਿਉਂ ਵਜਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ। ਬਸ ਕਦੇ ਐਸ ਘਰ, ਕਦੇ ਐਸ ਘਰ, ਕਦੇ ਇੱਦਾਂ ਤੇ ਕਦੇ ਖੱਬੇ ਤੇ ਕਦੇ ਸੱਜੇ, ਮਤਲਬ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਰਹੀਆਂ। ਮਤਲਬ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਸੀਗਾ, ਦਿਲਚਸਪੀ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ। ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਬਿਲਕੁਲ, ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਵੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਮੈਂ ਜਸੀ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਜੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਪੜਦਾਦਿਆਂ ਦਾਦਿਆਂ ਤੋਂ ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ ਸੰਗੀਤ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਕਰਕੇ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਘਾਈਆਂ ਦੇ ਪੁੱਤਾਂ ਨੇ ਘਾਈ ਖੋਤਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਮਤਲਬ ਸਾਜ਼ ਹੀ ਵਜਾਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਅੱਛਾ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ? ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੰਗੀਤ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਿਬ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸਾਰੇ, ਜਿੰਨੇ ਸੰਗੀਤ ਪ੍ਰੇਮੀ ਨੇ ਜਾਂ ਸੰਗੀਤ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਵਜਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਿਬ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਉਸਤਾਦ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਕਰੀਬ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਜਿਹੜੇ ਹੈ
और जिन्हां विचों साडे बजुर्गां दे कह सकदे आ कि जिन्हां नूं तुसीं जाणदे आ पूरन शाह कुट्टी दा नाम तुसीं सुणिया होणा सलीम दे डैडी जी जी ओह वी इस घर दे विच रहि के सिख के गए वाह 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 क्या बात है ते इस तों पहलां अग्गे वधीए कुछ सुणा तां दिओ मैं एक गाना अपना ही गा के थानू सुनाना अच्छा वो गाना मेरे ते जसीज टुकदा है ते मैं हुण जरूर थानू सुनाना चाहना सुननी सरों दे फुल वर्गीए सरों दा साग सवादी शहर च नहीं हूं ताजा लबना ना बनाउण नू दादी केड़ा अलण पाके तैनू ला के दऊगा तड़के साग नू तरसेंगी की लैणा शहर न बन के साग नू तरसेंगी की लैणा शहर न बन के साग नू तरसेंगी इस साग नू असीं तरस गए हैं क्योंकि तुसीं शहर चले गए हो बिल्कुल बचपन से बुजुर्गां दी थोड़ी सी कि पहला स्टडी हो जावे स्टडी तो बाद फिर जो ब्लड च है वो तो आना ही ते लेकिन हो सकता सी कि उन्होंने दिमाग बुजुर्ग का ये हो कि शायद स्टडी करने तो बाद इन्हों कोई चंगी जॉब मिल जाए तो जॉब के ना संगीत भी चलता रहे लेकिन नहीं होया नहीं होया नहीं होया भी कभी शौक नहीं बिल्ड होया पढ़ाई की तरफ या कुछ जॉब करने की तरफ या कुछ बिजनेस खोलने की तरफ भी दिलचस्पी चढ़ी चढ़ी हैगी भी म्यूजिक के नाल मैं एक गल जरूर कहांगा इहदे लई कि जिस औरत का एक खसम हुंदा ना वो बहुत अच्छे तरीके नाल वसदी है ठीक है ना जी इस तरीके नाल कारोबार है जिहड़ा बंदा एक कारोबार दे विच सक्सेस हो जावे ते मेरे ख्याल उहनूं दूसरे वल नहीं वेखना चाहीदा ओके क्या बात है बहुत खूब चलो ते हुण बहुत सारीयां गल्लां पता करांगे तुहाडे घर तां असीं आ गए हुण मैनूं अपने पिंड दी सैर वी कराओ अच्छा जी ते हुण कित्थे लैके जाओगे इस तों बाद हां जी हुण इस तों बाद कित्थे लैके जा रहे हो तुहाडा जिस ते दिल करदा जी नहीं तुसीं दस्सो मेरे वल भावें कब्रिस्तान चलदे ने बूटा जी कहंदे कि चल मैं तेनू खेतां च लैके जाना गलियां च लैके जाना क्या ते वी की क्या है कब्रिस्तान वेरी बोरिंग मैसेज देखो जस्सी जी जस्सी जी दिल ना तोड़ो लेकिन वो असली कर रहा है सही गल है चलो बहुत वड्डी गल तुसी करती ते होर बहुत सियाणियां गल्लां करांगे लेकिन छोटे जे ब्रेक तो बाद तुसी कितना जाओ वेखदे रहो पिंडां विचों पिंड लो जी छोटे जे ब्रेक तो बाद एक बार फिर तुहाडा सारयां दा बहुत बहुत स्वागत है पिंडां विचों पिंड विच ते अज मैनूं अपने पिंड दी सैर करा रहे ने बूटा मुहम्मद जी बिल्कुल जी ते बूटा जी है गलियां याद आंदियां हुण तां तुसी शहर चले गए एक गुरदास भाई दा गाना सी ना जी मुड़ मुड़ याद सतावे पिंड दीआं गलियां दी जी जी हां जी ए असी दुनिया के किस कोने ते भी जाके बस जाइए लेकिन यह जिहड़ियां साडियां गलियां विच बचपन गुजरिया यह जिंदगी भर नहीं भुल सकदी कुछ इत्थे आ रहा जिथे इत्थे तुर के देखो जी इत्थे असी कई बारी गिरदे होंदे सी फिर उठ जाना फिर गोडे गाडे रगड़ के फिर तुर पैना जिम्मे जमीन आसमान का फर्क है इस तरीके हो गया महसूस कर देखो जी इन्ना फर्क पै गया जिमें जमीन का आसमान का फर्क है इस तरीके टेक्नोलॉजी इन पता नहीं लगता हूँ तो हूँ समझ नहीं लगती कुछ भी हम तो पिंड भी बदल गए पिंड भी इन्ने बदल गए पिंड शहर वर्गे हर घर खूबसूरत घर बनया है और वाशरूम भी बने हुए हैं तो पहला जो जो असं पिंड बचपन सा गुजरिया उस वे कच्चे मकान होंगे से साड़िया मावा ने हाँ जी भैन ने उन्होंने लिपना हूँ लिपण वाला जमाना ही नहीं रहा जी सीमेंट लग गया सीमेंट लग गई अच्छा लेकिन एक चीज हाले भी नहीं बदली वह है प्यार पिंड के जोड़े लोग ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਜਦੋਂ ਘਰ ਕੋਈ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਬਦਲੀ ਜਸੀ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਆ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਿੰਡ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਿੰਡਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜੇ ਮੁਹੱਬਤ
मिलती है तो पिंडां दे विच ही मिलती है। जे कोई भाईचारा कायम है तो पिंडां विच है, तो शहरां विच सिर्फ फॉर्मैलिटी है। बहुत सही गल कही। सत श्री अकाल मामा जी। सत श्री अकाल भाजी। सत श्री अकाल जी। जसी जी ये मेरे मामा जी ने। अच्छा जी। ये बड़े भाई साहब ने, ये साडे सरपंच साहब ने नूरपुर दे। हां जी। अच्छा। हां जी। ते फिर मिलदे रहंदे होना नु कि स्पेशली जदों इत्थे आंदे उदों मिलदे? नहीं मैं ना जाना जी, जदों मेरा दिल जा। मतलब इन टच रहंदे होना? हां बिल्कुल इन टच। हां जी। क्या बात है। ते फिर आपा हुन मत्था टेकिए। हां जी अभी गुरुद्वारा साहब जाने, तुसी फिर चलो, असि इदन चलदे। हां जी ठीक है जी। सत श्री अकाल जी। हां जी। क्या बात है, बहुत खूब। ते ए गुरुद्वारा साहब तुसी आंदे हुंदे सी बचपन च? हां जी, ए साडे बड़ा इतिहासक गुरुद्वारा साहब है, भाई लांदरिया जी का गुरुद्वारा है। इत्थे मतलब सारे दी मनोकामनावां जिहड़ियां ओह पूरियां भी हुंदियां है। अच्छा जी, बिल्कुल। और साडे इस नगर दे विच, इस पिंड दे विच, छोटे जिहे पिंड दे विच जिथे गुरुद्वारा साहब इन्ना खूबसूरत है, उत्थे एक धन्ना भगत जी होया, शायद नाम सुनिया तुसीं? जी जी। धन्ना भगत जी दे नां ते एक चैरिटेबल हॉस्पिटल भी बनिया साडे इस नगर दे विच। ओके। और साडे पिंड दे लोग जिहड़े काफ़ी सहयोग दे रहे आ, नेड़े नेड़े दे पिंडां दे आके भी मेडिसिन भी लेंदे आ ते राफ्ता भी रखदे आ। ते तुसी धार्मिक नेचर दे हैगे हो, स्वभाव दे हैगे हो? बिल्कुल हैगे हो। बिल्कुल एवें कह रहे हो कि सच्चे हैगे हो? ओ नहीं जी, अज तुसी देखो तो सही, तुहानू आपे पता लग जाणा। अच्छा चलो फिर आपां अंदर मत्था। स्कूल सरकारी मिडिल स्कूल नूरपुर? जी बिल्कुल। अच्छा जी, क्या बात, इत्थे तुसीं पढ़े हो? बिल्कुल जी। देखो कितना सोहना लिखा है, पंजाबी पढ़ो, पंजाबी लिखो ते पंजाबी बोलो। क्या बात है। ते आपां तीनों करदे हां। हुण दा स्कूल दा नक्शा ही बदल गया होना? बिल्कुल जी, काफी काफी चेंज हो गया है ना। ए पार्ट जेड़ा इस तो लेके ये सारा हुन नवा बन गया। अच्छा। साडे वेले सिर्फ उन्ना ही पार्ट हुंदा सी। क्या बात है, मतलब ए उदो पक्की स्टेज नहीं सी हुंदी? नहीं सी। बट हां बाल सभा हुंदी सी, उदो असेंबली हुंदी हुंदी सी। असेंबली प्रेयर सवेरे सवेरे? हां प्रेयर हुंदी सीगी। हुंदी सी। ते हुण मैनूं लगदा मैं स्टेज ते आ गया ते मैं हेलो। देखो जी मोहम्मद जी पूरी फीलिंग ले रहे ने स्टेज दी, ते तुसी चंगे तरीके दे नाल महसूस करो ते सानू भी सुनाओगे वधिया लगेगी। मैं स्टेज ते आ गया ना। हां ते हुण गीत कितना बनदा? जम्मण तों पहला मर जाणा, जम पियां तां रब दा पाणा, जम्मण तो पहला मर जाना, जम पिया तां रब दा पाणा, जग जननी जग आखे पर सहार नहीं हुंदियां, लोको ए तियां पार नहीं हुंदियां। क्या बात, बहुत खूब। लोको ए तियां पार नहीं हुंदियां। क्या बात है, क्या बात है। जिथे जिथे पैर धरदियां, खैर मंगण उना थामां दी, ए करन दुआवां रब तो मंगण, लम्मी उम्र परावां दी, लम्मी उम्र परावां दी। कौन कहिंदा के ए बावल दा प्यार नहीं हुंदियां, लोको ए तियां पार नहीं हुंदियां। वेरी गुड जी, बहुत खूब, बहुत खूब। ये गाना मेरा बिल्कुल नवा है। तो थोड़े नाल होर गल्लां बातां करांगे, लेकिन ब्रेक ले लिए।
बहुत नाम याद मैं बहुत सारा बड़ा मेला कराईदा ते पंजाब दे सारे स्टार कलाकार अपने श्रद्धांजलि देने वास्ते आउंदे आ। अच्छा। ते और उन्हां दी याद विच एक मैं पिंड दे विच अपने इसे पिंड दे विच नूरपुर दे विच स्टेडियम जिहड़ा उन्हां दी याद च बनाया सरदार मोहम्मद जी दी याद च अपने पिता जी दी याद च। क्या बात है। हां जी हां जी हां जी बहुत खूब। और अजकल की रूटीन है, अजकल की करदे हो तुसीं, कित्थे बिजी हो? बस एक ड्यूट दा प्रोजेक्ट चल रहा है, रिकॉर्डिंग चलती पई है, और एक सोलो प्रोजेक्ट मेरा वो कंप्लीट हो गया, तो उसकी वीडियो भी बन गया है, तो जल्दी मार्केट च आ जाएगा। हां जी। ते बूटा मोहम्मद जदों वेला हुंदा की करदा? जदों वेले हुंदे आ जी, पहली गल तो समय नहीं, फुर्सत नहीं मिलदी, जदों फुर्सत मिल जावे तो फिर मेरे मुरशद ने मैया सरकार जी, फिर मैं उन्होंने चरणों से जाके देखो जी उस मालक के नाल भी जुड़न की कोशिश करी दी है, और गुरु हमेशा मालक के नाल जोड़ता, रब के नाल जोड़ता है जी जी। सो इदां दे रजीमे जिहड़े चलते रहिंदे। अच्छा, बाहर बहुत सारे शोज करदे होवोगे तुसीं अब्रॉड? हां जी बिल्कुल कीते। ते प्यार तुहानूं मिलदा होएगा उत्थे, ते कोई इंटरेस्टिंग वाक्य साडे नाल शेयर करोगे जिहड़ा बाहर दा? जी बाहर दा। बाहर तो गल ये हैगी भी खास करके साडा दुआबा सारा ही बाहर है, बाहर है ना जी, पहली गल ये है। और जो उन्होंने ये पता लगता कि कोई दुआबे का आर्टिस्ट आया तो उन्होंने थोड़ी एक्सट्रा ऑर्डनरी खुशी हो जाती है, तो वो कई बार इन्ना कि खुश हो जाते हैं भी वो बयान करने थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। अच्छा। वो खुशी इजहार करने का तरीका भी चेंज हो जाता कि जिन्होंने क्लासी लाई होंगी है ना जी, तो मोस्टली जो शो होंगे वो होंगे शाम रात को है, तो रात को फिर तुम्हें पता ही है जी पंजाबियों का, तो फिर बल्ले हो जाती है जी। अच्छा। पर यह है कि जी मैं कह सकता कि कैनेडा अमेरिका या इंग्लैंड किसी भी कंट्री में जाने उत्थों की जी एक मेहमान नवाजी होंगी है वह बड़ी काबिले तारीफ होंगी है, उन्होंने असी अखरों ना ब्याह नहीं कर सकते। कुछ इदा का इंसीडेंट थोड़े नाल होया हो कि तुसी बाहर जाओ तो तुम्हें लगे हो कि भाई कमाल हो गई है, तो मैं इदा लग रहा है जिम्मे मैं अपने घर बैठा अपने पिंड बैठा। हाँ जी बिल्कुल जी बिल्कुल। मैं मेरे तो छोटा जो मेरा भाई है वो USA है। अच्छा। मैं बहुत बार कैनेडा अमेरिका इंग्लैंड बहुत बार गया, लेकिन जो उत्थे थोड़ा उत्थे दी सिटीजन मिल गई और उत्थे दे की कह सकते ग्रीन कार्ड होल्डर पहला हो गया, फिर उन्होंने सिटीजनशिप मिल गई, तो फिर मैनू उस दिन थोड़ा जा अखां विच अथरू भी आए, मैं बहुत रोया, वो एक खुशी का सी कि देखो मालक ने सानू एक छोटे जिहे घर दे विच पैदा किया, छोटे जिहे पिंड दे विच पैदा किया, तो गरीबी दे विच पैदा किया, लेकिन मुकद्दर कैसे लिख दते है कि मैं अज जो मैं दिल्ली आया जहाज बैठने लिए एरोप्लेन च बैठने लिए है जी, तो मैं अपनी गड्डी दे विच उत्थे तक सफ़र किया, तो वो देखो कैसा एक मालक ने समा बख्शिया कि जो मैं अमेरिका की धरती दे उतरिया तो उत्थे लैण वास्ते वह समझ लो मेरा छोटा भरा तो अपनी गड्डी लैके अपना परिवार लैके जो मैं रिसीव करने वास्ते आया तो उत्थे एक खुशी का मेरा अथरू निकले कि ए मालका तेरी तेन कोई पछाण नहीं सकता, तेन बुझ नहीं सकता, तेरी जिहदे विच बाबा बुल्ले शाह दा कलाम होवेगा, बाबा फरीद साहब जी दी गल होवेगी, और जिहदे विच शाह मंसूर दा किस्सा होवेगा। ते कुछ सुनाओगे सानू? तो जी सूफी सुना दिंदे जी। हां जी सूफी विच मैं चाहुंदा कि तुहानू मैं बाबा बुल्ले शाह दा कलाम गाऊं जी। एक वारी साईं शाह अनायत वाली बाबा बुल्ले शाह दे मुरशद उन्होंने हुक्म लाता बुल्ले नूं कि बुल्ले नूं कह दिओ दरबार विच बुल्ला बुल्ले दा दाखला जिहड़ा बंद हो गया, बुल्ला गलियां बाजारों के ठोकर खाँदा फिरदा, रास्ते एक बुजुर्ग मिलया बाबा बुल्ले शाह कहिंदा बुल्लिया बड़ा परेशान है, कहिंदा हाँ बाबा मैं इस करके परेशान है कि मेरे साईं मेरे गुरु मेरे मुरशद ने हुक्म लाता कि बुल्ला दरबार में ना आवे, पर मैं बाबा अपने पीर नूं देखे बिना जी नहीं सकता। कहिंदे अच्छा, कहिंदे जे तू अपने पीर दे दीदार करना चाहुंदा
ते तेनू एक स्कीम दसी। वो कहिंदा बाबा जल्दी दस दे। कहिंदा बोलिया ओ जिहड़ा सामने चुवारा दिसदा उह चुवारे विच चल जा। कहिंदा बाबा वो चुवारा किहदा? कहिंदा बोलिया वो चुवारा एक बेस वाला चुवारा। कहिंदा बाबा एक मेरा साई मैनूं गुस्से हो गया, दूसरा तू मैनूं बेस वाले घर भेजी जाना, मैनूं क्यों तुसीं मजाक करदे आ? कहिंदा मजाक नहीं करदा बोलिया, वो बेसवा के घर चले जाके नचना सीख ली, गाना सीख ली। जिस दिन तेन नचना ते गाना आ गया तू अपने साईं शाह नायदवरी के कदमों बेसवा बन के चली। वाह वाह वाह, देखो कैसी आशकी कैसी मोहब्बत, क्या बात है, बहुत खूब। हाँ जी, इसी तरह बाबा बुल्ले शाह ने किया। उत्थे एक कलाम है जिहड़ा मैं गाउंदा हुंदा, फिर तुहाडी नज़र करदा। बाबा बुल्ले शाह ने बेसवा वाला बाणा पाया, पैरां विच घुंगरू बन्ने, लंबा जिहा घुंड कढ के साईं जी के कदमों च जाके सलाम अर्ज की। नाले रो रो के कह रहा बाबा बुल्ले शाह, वो तेरे प्यार विच यारा सानू नचना पिया, बाण कंजरी आदा बाण कंजरी आदा कुंड कढ़ना पिया, वो तेरे प्यार विच यारा सानू नचना पिया। क्या बात है जसी जी, एक गल बहुत खूबसूरत है कि बाबा बुल्ले शाह का शहर से कसूर। हुण शायर ने कसूर नूं किवें वरत्या? बाबा बुल्ले शाह आखदे आ अपने साई दे कदमां च नच नच के, मैनू मिल गई कसूरी नूं कसूर दी सजा, हाँ मैनू मिल गई कसूरी नूं कसूर दी सजा, 12 साल दा बीमार दे तबीबा तू दवा, घर कंजरां दे जाके घर कंजरां दे नाम तेरा जपना पिया, वो तेरे प्यार विच यारा सानू नचना पिया। क्या बात है जी, बहुत खूब, बहुत मजा आया बूटा जी, बहुत मजा आया। ते तुसी हुन जान तो पहला अपने फैंस नू कोई मैसेज देना चाहोगे? देखो जी, मेरा जिहड़ा मैसेज है वो हमेशा लई इक्को ही हुंदा कि पंजाबीओ अपने सभ्याचार नू संभालो, पंजाबी मां बोली नू प्यार करो, पंजाबी पढ़ो, पंजाबी लिखो, ते पंजाबी सीखो, पंजाबी बोलो। जी क्या बोला, जो असी स्कूल जो असी जो असी शिक्षा प्राप्त की है असी उही अगे दस सकते हैं। क्या बात है जी, थैंक यू सो मच बूटा जी, तुसी टाइम कढ़िया ते अपने पिंड दी सैर तुसी अज सानू कराई, थैंक यू सो मच जी, थोड़ी बहुत मेहरबानी। सो दोस्तों, ऐसी मुलाकात बूटा मुहम्मद दे नाल। तुहानू साडा अज दा एपीसोड किदां दा लग्या सानू जरूर लिख के भेजना, तुहाडे सुझाव तुहाडा फीडबैक साडे लई बहुत इंपोर्टेंट है। साडा ईमेल आई डी है editorpunjabi@znetwork.com। अगली बार एक होर शख्सियत दे नाल मैं जस्सी तुहाडी मुलाकात करावांगी, तद तक मैनू दिओ इजाजत, सत श्री अकाल।